हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल विच इज़ चीट स्कूल, जो बिल्कुल एक नया तरीका है अंडरस्टैंड करने का चीज़ों को और लर्निंग का। एट प्रेजेंट हमारी जो सीरीज़ चल रही है इट इज़ अबाउट क्लास 11th एंड क्लास 12th ऑफ बिजनेस स्टडीज़ ऑफ CBSE। सो हमारे को आगे पढ़ना है अबाउट द डिफरेंट थिंग्स। आज हमारा पार्ट 3 है ऑफ क्लास 12th ऑफ द फर्स्ट चैप्टर विच इज़ नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ बिजनेस। बट आज हम पढ़ाई नहीं करेंगे, एक्चुअली हम पढ़ाई कभी करते भी नहीं हैं, हम बस स्टोरीज़ सुनते हैं। बट उन स्टोरीज़ के साथ साथ हमारी पढ़ाई हो जाती है, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। सो हमेशा की तरह आज भी हमारे को पढ़ाई नहीं करनी है, थोड़ी बहुत गेम्स खेलनी है। और मैं दिल्ली में रहता हूँ, सो यहाँ पे चाय का कल्चर बहुत है, तो थोड़ी बहुत चाय पीनी है, गेम्स खेलनी है और पूरा का पूरा एक टॉपिक और याद हो जाएगा। दैट्स अ विन विन सिचुएशन फॉर अस। सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद इट। जैसे कि हमारी ये आपने प्रेजेंटेशन देख रहे हो अबाउट द लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट। हमने पिछली वीडियो में करा था कि व्हाट आर द डिफरेंट लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट, लाइक टॉप लेवल मैनेजमेंट, लाइक मिडिल लेवल मैनेजमेंट, लाइक लो लेवल मैनेजमेंट, कि कौन कौन से पोर्शंस आते हैं इनके अंदर। सो कोई भी अगर आपका पेपर आएगा उसके अंदर क्वेश्चन ये आएगा लाइक मिस्टर एक्स इज अ पर्सन who is as in functional operation. tell Tell us that at which level they are working and kindly help with any four functions of that management, of that level of management. तो functional operation as we can see it is in middle level, एंड उसके बाद उसके फंक्शंस हमारे को आज याद करने हैं, क्योंकि टॉप लेवल के तो हमने याद कर लिए पिछली वीडियो में। आज बचा है मिडल लेवल, लोअर लेवल, और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक 6 मार्क्स का, 4 मार्क्स का क्वेश्चन जो आने की बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होती है, वो हम कंप्लीट कर देंगे एक बहुत छोटी स्टोरी के साथ जो हमारे को चालू करनी है। आज हमारे को करने हैं फंक्शंस ऑफ मिडल लेवल मैनेजमेंट। जैसे मैंने आपको प्रॉमिस किया था, जो सुबह की पहली किरण होती है, जैसे ही हम उठते हैं सबसे पहले हमारे को जिस चीज़ की तलब लगती है, आई एम नॉट एन स्मोकर पर्सन, सो मेरे को तलब लगती है चाय की, इट्स टी इन इंग्लिश। और पूरे दिन में चाहे गर्मी हो या सर्दी हो, इफ़ यू आर लॉयल विद टी, तो कम से कम 2 कप चाय जो 6 या 7 बजे की होती है, चाहे वो सुबह हो चाहे शाम को हो। लाइक सुबह जब मर्जी उठते हैं हमारे को चाय चाहिए, और शाम को जब सूरज ढल रहा होता है ना, तब चाय का जो मज़ा आता है वो अलग है। तो ट्वाइस अ डे वी हैव अ टी। सो यही हमारा फंक्शन है, किसका? मिडिल लेवल मैनेजमेंट का। 2 कप चाय एक दिन में, मजाक नहीं कर रहा, देखो, इट इज़ टी ट्वाइस, टी ट्वाइस, वी हैव टी ट्वाइस अ डे। सो हमारा क्या हुआ चीट कोड इसका? इट इज़ TTWICE, टी ट्वाइस इज द चीट कोड फॉर फंक्शंस ऑफ मिडिल लेवल मैनेजमेंट। अब हमने चीट कोड तो याद कर लिया, बट ये भला क्या है, इसको पूरा याद कैसे करें? अब मिडिल लेवल है, तो अब एक बात बताओ, इसके ऊपर लाइक तीतर के 2 आगे तीतर, तीतर के 2 पीछे तीतर, सेम वे अगर ये बीच में फंसा हुआ है तो क्या कर रहा है? ये काम कर रहा है किस चीज़ का? इंटरमीडिएटरी का। किसके बीच में? टॉप लेवल के बीच में और लोअर लेवल के बीच में। अब सबसे पहले अगर ये बीच में है तो ऊपर जो इसका आदमी है उसको उसकी सुननी पड़ेगी। सो ई स्टैंड्स फॉर एक्सप्लेन करता है और इंटरप्रेट करता है। क्या करता है? पॉलिसी डिज़ाइन को, जो किसने ली है? टॉप लेवल मैनेजमेंट ने जो ली है, जो इनके बॉसेस ने पॉलिसीज़ बनाई हैं, वो उसको इम्प्लीमेंट करता है, एक्सप्लेन करता है, इंटरप्रेट करता है, उसको फंक्शन में लाने की कोशिश करता है। उसके बाद टी स्टैंड्स फॉर ट्रांसमिट ऑर्डर्स, जो ऊपर से ऑर्डर्स मिले हैं और जो इंस्ट्रक्शंस मिली हैं टॉप लेवल से, वो कहाँ पे देने हैं? नीचे अपनी लोअर लेवल के मैनेजमेंट को उसको देनी है इंस्ट्रक्शंस। उसके बाद सी स्टैंड्स फॉर, जो नीचे वाले को अगर भाई ऑर्डर दे रहे हो तो उनका दुखड़ा भी तो सुनना पड़ेगा, जो उनको दुख है, तकलीफ़ है, तो उनकी जो प्रॉब्लम्स है या उनके सजेशंस है अपनी ऑर्गेनाइजेशन को बढ़ाने में, वो ऊपर तक भी देने पड़ेंगे। तो कैरी द प्रॉब्लम्स एंड सजेशंस ऑफ लोअर लेवल मैनेजमेंट टू टॉप लेवल मैनेजमेंट। उसके बाद आता है आई। इसके अंदर हम क्या करते हैं? हम इंस्पायर करते हैं जो हमारे नीचे बंदे हैं, उनकी थोड़ी बेटर परफॉर्मेंस बढ़ाते हैं, उनको गाइड करते हैं कि तुम ऐसे ऐसे काम करो और अच्छे रिजल्ट मिलेंगे जिससे हमारी ऑर्गेनाइजेशन ग्रो हो।
उसके बाद हम डिपार्टमेंटल के जैसे हम हेड है, मैंने आपको बताया था मिडिल लेवल में सारे लाइक फाइनेंस का जो मैनेजर है, तो सारे मैनेजर्स हैं, तो उनका होल्ड होता है अपने डिपार्टमेंट में। तो अपने जो डिपार्टमेंट का डिज़ाइन है वो कौन हैंडल करता है? मिडिल लेवल मैनेजमेंट। टॉप लेवल सिर्फ मेन चीज़ों में ध्यान देते हैं। टी स्टैंड्स फॉर डिपार्टमेंटल डिज़ाइन, वो मिडिल लेवल का है। ये हमारे बहुत प्यारे से 6 फीचर्स फंक्शंस ऑफ मिडिल लेवल मैनेजमेंट हो भी गए। अब हमारे को आगे बढ़ना है टूवर्ड्स द लोअर लेवल मैनेजमेंट। अब हमने बताया था यार, तूने चाय तो पिला दी, अब गेम्स तो खिला दे। गेम्स का क्या करेंगे? बट गेम खिलाने से पहले मुझे आज याद आ रही है बहुत प्यारे बॉन्ड की, जो हमारी पूरी फिल्म इंडस्ट्री में देखा जाता है, जो हमारे सर अमिताभ बच्चन जी सर एंड अभिषेक बच्चन जी, जो फादर और सन का रिलेशन है, जो इतनी प्यारी तरीके से पाव मूवी में दिखाया था। और जब उनके साथ हम गेम खेलते हैं, टाइम स्पेंड करते हैं, चाहे कोई वो नीचे लेवल पे हो, ऊपर लेवल पे हो, कोई भी बना जना अपने घर जाता है और अपने बच्चों के साथ एक स्माइलिंग फेस के साथ जब खेलता है ना, तो उसका मज़ा अलग होता है। सेम वे, तो इसका हमारा चीट कोड क्या है? पा गेम्स। पा इज़ द मूवी इन विच बोथ हैव शोन द अमिताभ बच्चन एंड अभिषेक बच्चन अ ग्रेट टेंडेंसी, द बॉन्ड ऑफ अ फादर एंड अ सन। सेम वे हम गेम्स खेलते हैं अपने फादर के साथ, उसका मज़ा ही अलग है। तो दैट इज़ द चीट कोड फॉर फंक्शंस ऑफ लोअर लेवल मैनेजमेंट विच इज़ PA गेम्स। अगर हम PA गेम्स की बात करें, हमारे को अंदर का याद तो करना ही है ना भाई। तो स्टार्टिंग करते हैं PA गेम से। हमारे को जैसे लोअर लेवल पे है, हमारे को दिनचर्या के लाइक जो हमारे डेली टास्क हैं उसको कंप्लीट करने हैं, उनको प्लान करना है डे टू डे टास्क को। दैट इज़ द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग। उसके बाद जो हमारे को जॉब मिली है और जो इंस्ट्रक्शंस मिले हैं उसको असाइन करना है किसको? जो हमारे नीचे बैठे हैं। कौन? वर्कर्स हैं, जो ग्राउंड लेवल पे रियलिटी में काम कर रहे हैं, मशीन्स पे काम कर रहे हैं, उनसे हमें काम निकलवाना है। उसके बाद जो हमारे वर्कर्स हैं उनको हमारे को गाइड करना है, सुपरवाइज करना है, जिसके कारण जो प्रोसेस है हमारा वो पूरा अच्छे से एग्जीक्यूट हो पाए, क्योंकि वही हैं बंदे जो रियलिटी में मैन पावर लगा रहे हैं, अपने फिजिकल एफर्ट्स लगा रहे हैं, यू कैन से। अब लोअर लेवल कोई हमारा मिडिल लेवल या टॉप लेवल का बंदा तो वर्कर्स से कांटेक्ट में नहीं है, तो अगर हमारे को उनको समझना है तो उनके साथ क्लोज रिलेशन भी बनाने पड़ते हैं। सो दैट इज़ मेंटेनिंग क्लोज पर्सनल कॉन्टैक्ट्स किसके साथ? विद वर्कर्स टू इंश्योर डिसिप्लिन एंड टीम वर्क। अब हमारे को टीम वर्क भी हो गया, डिसिप्लिन रहेगा तो एक ऑर्गेनाइजेशन ज़्यादा फला फूलेगी। उसके बाद हमारे को मशीनरी है, टूल्स है, मटेरियल्स है, क्योंकि ग्राउंड लेवल पे वर्कर्स ही तो बताएंगे कि हमारे को इस चीज़ की ज़रूरत है, तो उसका ठेके किसने ले रखा है? लोअर लेवल ने, कि हमारे को ये सब अरेंज करके कौन देगा? लोअर लेवल। उसके बाद आते हैं E स्टैंड्स फॉर ऑपरेटिव। अब हमने सब कुछ उसको दे भी दिया, अब वो हमारे को जो आउटपुट दे रहे हैं हमें उसको इवैल्यूएट भी तो करना है कि हाँ भाई, आपने मेरे से 1000 यूनिट्स मांगी और मैंने आपको 900 यूनिट दी, तो क्यों हमारी 100 यूनिट्स नहीं बन पाई? तो हमारे को अपना परफॉर्मेंस उसको अंडरस्टैंड करना है और एग्जीक्यूट करना है, इवैल्यूएट करना है, तो कंट्रोल करना है, देखना है कि हमारी परफॉर्मेंस हो रही है या नहीं हो रही। उसके बाद जो हमारी रिपोर्ट्स हम बनाते हैं वो हमारे को कहाँ पे भेजनी है? मिडिल लेवल पे, क्योंकि हम टॉप लेवल पे तो डायरेक्टली जा नहीं सकते। सो दीज आर सेंडिंग रिपोर्ट्स टू MLM। ये गेम्स खेलते हुए हमने फंक्शंस ऑफ लोअर लेवल मैनेजमेंट भी याद कर लिए। 2 से 4 बार इस वीडियो को देखो या फिर राइट इट डाउन ऑन अ पीस ऑफ पेपर, 2 से 3 बार लिखूंगा, ये टिप्स पे याद हो जाएंगे, बहुत ईजी है। उसके बाद एक मेन टॉपिक जो मैं स्टार्टिंग में भूल गया था, विच आर द फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट। सी, फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट अपने आप में कोई बहुत अच्छा टॉपिक है, बड़ा टॉपिक है, बट उसको याद करने के लिए भी कुछ ना कुछ तो देखना ही पड़ेगा। आप अपनी स्क्रीन में देख सकते हो, ये गाड़ी हर बच्चे ने देखी है और 100 बार देखी है, क्योंकि टीवी पे आजकल यही मूवीज़ चलती थी जब हम छोटे थे। तो टार्जन द वंडर कार, और ये कौन सी कंपनी ने बनाई थी इन रियलिटी? दैट इज़ जिसकी हम अभी अवेंते आती है, दैट इज़ दिलीप छाबड़िया, दैट इज़ DC स्टैंड्स फॉर दिलीप छाबड़िया, जो इस कंपनी का ओनर है। बट आज की डेट में आप अवेंती की बात करो, टार्जन की बात करो, ये ऐसी मूवीज़ हो चुकी हैं या ऐसी कार्स बनाती है जो लेने का मन नहीं करता। तो हम कहते हैं प्लीज़ मेक अ फुल स्टॉप ऑन दी कार्स विच यू आर मेकिंग।
सो हमारे फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट क्या है, हमने क्या करा है, पॉज करा है किसको, डीसी को, जो टार्जन बनाती हैं। तो हमारे फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट क्या हैं, पॉज, डीसी, विच इज़ नथिंग बट प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग। प्लानिंग मतलब हमारे को प्लान करना है, ऑर्गेनाइज मतलब हमारे पास जो रिसोर्सेज है उसको सही जगह पे प्लेस करना है, स्टाफिंग मीन्स हमारे को जो ह्यूमन रिसोर्स हैं, जो हमने डेस्क बना रखे हैं, प्यून को हम अकाउंटेंट की जॉब नहीं देंगे, तो जिस हिसाब से जिस बंदे की जहाँ पे रिक्वायरमेंट हो उसको हम वहाँ पे स्टाफ करें, उसके बाद उन सबको एक विजन दें, मोटिवेशन दें, और उसके बाद कंट्रोल करें, दैट इज़ वट। बट ये हमारे को याद तो ऐसे होगा नहीं। द थिंग इज़, अगर आप अपनी बुक खोल के देखोगे, चैप्टर 1 प्लानिंग है, चैप्टर 5 ऑर्गेनाइजिंग है, चैप्टर 6 स्टाफिंग है, चैप्टर 7 डायरेक्टिंग है, 8 कंट्रोलिंग है, पूरे बुक हम सिर्फ फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट में ही करेंगे। सो इसकी ज़्यादा डिटेल में अभी नहीं जाएंगे, बट जब भी जाएंगे इट विल बी रियली गुड, आप धीरे धीरे पूरा समझ जाओगे। इसके साथ आज का टॉपिक आराम से हंसते खेलते चाय पीते हुए हमारा ख़त्म हो गया है, एक नया लेक्चर ख़त्म हो गया है। I hope you like the video. If you like the video, please like, share and subscribe to my channel.